मेरे मुसलमान भाइयों कोई है हज़रत बकर रज़ी अल्लाह तह का पैरोकार कि जिसने मजलूमियत और ग़ुलामी से हज़रत बिनाल रजी अल्लाह ख़रीद कर और आज़ादी दिलाई थी आज मुसलमानों में कोई अबू बकर का पैरोकार है कि गज़ा में मजलूम फिलिस्तीनी मुसलमान भाइयों को और अजरत बिलाल के पेरोकारों को मजलूमियत और अहद अहद की सदा लगाने वालों को आज़ादी दिलाए उन्हें खरीद कर उन्हें इस मजलूमियत से छुटकारा दिलाए मेरे मुसलमान भाइयों एक वक़्त था कि बिलाल को जंजीरों में जकड़ कर सारी रात कोड़ों की बरसात की जा रही थी हर जरब हर कोड़ा उनके जिसम से काल नोच लेता है गोश्त के लोतड़े चिन्नी हो चुके हैं, खून रवा है, है। जख्म तपक रहे हैं और बिलाल की आंखें सबर की तस्वीर बनी हुई है पूरी रात अजियत की आग में तड़पते हुए गुजरी है अब अगला दिन तुलू हो चुका है सूरज अपने जोबन पर है सेहरा की रेत अंगारे उगल रही है ऐसे आलम में कोई नंगे पाँव निकलने का तस्वर भी नहीं कर सकता मगर उमैया बिन खल्फ ने आवाज लगाई है बिलाल को ले आओ जंजीरों समेत बिलाल को घसीट कर लाया जा रहा है हुक्म मिलता है इसे सीधा देखते हुए रेगजार पर लेटा दो ख्याल करो जख्मों का गोश्त रेत से मस हो ताकि ये तड़पे ताकि ये जले ताकि ये बोले बिलाल को लिटा दिया गया रात के ज़ख्म अब गोया देखते अंगारों में सुलग रहे हैं वो तड़पते हैं, बिल्कते हैं, मगर सब्र नहीं टूटता उमैया चीखता है पत्थर लाओ बारी पत्थर इसके सीने पर रख दो ताकि ये हरकत न कर सके अब बोल बिलाल अपना कलमा छोड़ दे उस दीन से पिर जा जिसे हमने न माना जिसे हमारे आबाव अजदाद ने न पढ़ा तू गुलाम है गुलामी कर बिलाल के होंठ हिलते हैं उमैया और उसके साथी खुशी से जूमने लगते हैं उन्हें गुमान होता है कि तफली की तकलीफ़ ने बिलाल को तोड़ दिया है लेकिन फिर बिलाल की आवाज़ आती है कमज़ोर मगर गैर मुतजल दर्द में डूबी मगर यकीन से लबरेज अहद अहद उमैया का चेहरा गजब से लाल हो गया बिलाल टूटे नहीं बिलाल ने अपना कल न छोड़ा बिलाल ने अल्लाह के दिन से मुंह न मोड़ा यही सज़ा रोजाना दी जाती है दिन रात का यही मामूल है और बिलाल के लबों पर हमेशा एक ही सदा होती है अहद अहद फिर एक दिन सिद्दीक अकबर रज़ी आते हैं उस बिलाल को ख़रीद लेते हैं वो बिलाल जो खुद को अल्लाह के हाथों बेच चुका होता है अल्लाह ने उसे खरीदने के लिए अपने महबूब का महबूब बेच दिया खरीदार भी अजीम खरीदा जाने वाला भी अजीम बिलाल की ग़ुलामी ख्सत हुई ओ अलैहि सल्ला की यार बन गए बिलाल रज़ी गए और आज मेरे मुसलमान भाइयों दोस्तों गजा की सरजमीन पर पिर कोड़े बरस रहे हैं रात अंधेरी होती है मगर उन पर बमों की रोशनी गिरती है छते चीन ली जाती है जिसम लहूलुहान है गोश्त पोस्त के ये पेकर दिन चढ़ती ही तपती धूप में सुलगते हैं, न साया है न पना न दवा है न दिलासा इनसे पूछो तुम्हारा कलमा क्या है तुम अब मुजाहमत क्यों नहीं छोड़ते तुम यहां से चले क्यों नहीं जाते इसराइल को मान क्यों नहीं लेते अपना दीन छोड़ दो अपनी बात से पलट जाओ और बिन पिर कान लगा कर सुनो इनकी जवाब किसे बच्चे की लब हिलते हैं किसी जख्मी सहाफ़ी की आवाज़ आती है एक माँ एक बाप एक आलिम एक इंजीनियर एक नौजवान सब के लबों से एक ही नारा बुलंद हो रहा है अहद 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 ये कलमा अब भी नहीं छूटा ये काफिला अब भी नहीं रुका ये जबान अब भी नहीं तमी ये ईमान अब भी नहीं झुका और सवाल उठता है क्या आज कोई अबू बकर है जो इन्हें खरीद ले जो इन्हें इस झलम से छुड़ा ले क्या कोई है क्या कोई है क्या कोई है, क्या कोई है?